हेलो गाइस, आज ना मैं एक बहुत ज़रूरी काम से बाहर गई थी। तो लंच का टाइम हो गया, तो मुझे बहुत तेज़ भूख लग रही थी और मुझे क्रेविंग भी राजमा चावल वाली हो रही थी। तो मुझे यहीं पर ही भैया का स्टॉल दिखा, तो मैं सोचा क्यों ना यार राजमा चावल ले लो। पर मैंने एक्सपेक्ट नहीं करा था कि भैया ऐसे बटर डालकर देंगे, चटनी वगैरह और ऊपर फ्राई पकौड़ा रख कर देंगे। मतलब अनियंस वगैरह सब कुछ था और टेस्ट अमेजिंग। और रेट्स थे सिर्फ 50 रुपीज़। मतलब पेट भर गया था। मैंने फर्स्ट टाइम देखा है राजमा चावल में नींबू डलता हुआ, पर बहुत टेस्टी लग रहा था। ऐसे कुछ पता नहीं चल रहा था। अमेजिंग था यार, अमेजिंग।